दोस्तों अगर आप भी अपने वीडियो के लिए फ़नी साउंड इफ़ेक्ट अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों एंड तक वीडियो को देखते रहिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कहां से फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं कि फ़नी वीडियो जो रहता है उसमें जो इफ़ेक्ट साउंड लगा के रखते हैं, वीडियो जैसे भी हो लेकिन अगर साउंड हम लोग सुनते हैं तो हम लोग खुश हो जाते हैं। अगर जो भी बंदा अगर हंसना नहीं जानता है वो अगर कॉमेडी वीडियो देखेगा तो वो हंस पड़ेगा। तो वो कहाँ से जो साउंड इफ़ेक्ट लाते हैं, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो छोटा होने वाला है लेकिन इस वीडियो में आपको फुल डिटेल में बताऊंगा कि आप कहाँ से साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और वो कौन सा एप्लीकेशन है जो आपको वो फ़नी साउंड मिल सकता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको 2-4 साउंड इफ़ेक्ट सुनाना चाहता हूँ, आपको भी अच्छा लगे और खुश लगे, और आपको कैसा लगता है साउंड इफ़ेक्ट कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए दोस्तों मैं 2-4 आपको साउंड इफ़ेक्ट में सुना देता हूँ ताकि आपको भी अच्छा लगे। Nope, nope. तो दोस्तों ये था कुछ साउंड इफ़ेक्ट, आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो चलिए दोस्तों आगे आपको बताता हूँ कि आप कैसे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और कौन सा वो एप्लीकेशन है। तो दोस्तों ये रहा एप्लीकेशन, आप देख सकते हैं जिसका नाम है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। अब उसका लोगो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन कर देता हूँ। तो ओपन करने के बाद में डायरेक्ट आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे इफ़ेक्ट साउंड आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप प्ले करके डायरेक्ट राइट साइड में डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपना जो फ़नी वीडियो रहता है उसमें यूज कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी कॉपीराइट इशू नहीं आएगा, आप यहाँ से डायरेक्ट अपना वीडियो में लगा सकते हैं। तो यहाँ से बहुत सारा आपको मिल जाएगा साउंड इफ़ेक्ट। अब जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो बहुत सारा आपको साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएगा आपका वीडियो के लिए। तो जो जो आपको पसंद आएगा दोस्तों आप यहाँ राइट साइड में आप डाउनलोड का ऑप्शन है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको कुछ करना नहीं है, सिंपली बैक आ जाइए उसके बाद में। तो दोस्तों आपको वो जो साउंड है वो आपको कहाँ पर मिलेगा, सिंपली दोस्तों आप फाइल मैनेजर पर जाइए। उसके बाद में यहाँ आप देख सकते हैं फ़ोन स्टोरेज, इसके ऊपर में क्लिक कीजिए। उसके बाद में यहाँ से सर्च कीजिए साउंड इफ़ेक्ट। आप देख सकते हैं यहाँ सेकंड में जो आ चुका है साउंड इफ़ेक्ट, इसके ऊपर में क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ जितने भी डाउनलोड हो चुका है वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ से आप अपना वीडियो के लिए साउंड लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी मैं डाउनलोड किया हूँ वो साउंड यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों ऐसे आप अपना वीडियो के लिए साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये था कुछ फ़नी साउंड इफ़ेक्ट, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो इस एप्लीकेशन से ही सब कोई डाउनलोड करते हैं और अपना वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट लगाते हैं, जिससे कॉमेडी टाइप का जो वीडियो रहता है उसमें इस साउंड को ही लगाते हैं। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए, और वीडियो पसंद आया तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतने ही। थैंक यू।